तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ लोगों के ऐसे ऐसे कारनामे जिसको देखकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। नंबर 1, साइंटिस्ट ने बना लिया है कोरोना से बचने का न्यू मास्क, अवेलेबल ऑन फ्लिपकार्ट। नंबर 2, ये है दुनिया का नंबर 1 डीजे। नंबर 3, मोबाइल चार्ज करने का ऐसा तरीका आपने कभी नहीं अपनाया होगा। बात तो सही है। नंबर 4, 55 किलो की गर्लफ्रेंड तो उठ जाती है लेकिन 30 किलो का सिलेंडर उठाने में सांस फूल जाती है। नंबर 5, अब ये किसकी करामात है भाई, कुछ भी। नंबर 6, दोस्तों मुझे ये गाड़ी सर्विसिंग के लिए डालनी है, कहाँ डालूं? ये क्या बात कर... नंबर 7, भारत आने के बाद सुपरमैन ट्रेन में चढ़ने की कोशिश करते हुए। नंबर 8, इसे कहते हैं फोटो के साथ खिलवाड़ करना। नंबर 9, इस पंखे को लगाने वाला मिस्त्री आज भी फरार है। नंबर 10, आज पता चला चांद पर पहला कदम रखने वाला इंसान ये है, वो भी बाइक से।